कुछ तो आ रहे हैं। आज हमने अपना न्यू हेयर डाल डाला है। हेयर डाल लिया है। ये मसाता है और ये भी हमारा हेयर डाला है और इसका कुछ और डाला है। ये कंका है और एक और ऐसे करने वाला और ये तुम न्यू है गाइस। बिल्कुल न्यू है। ये 1500 का है। ये 1500 का। 1500 का। पूजा करेंगे हम इसकी न्यू डायर की पूजा करेंगे। हमारे घर में जो भी सामान आता है हम पहले उसकी पूजा करते हैं फिर यूज करते हैं। हाँ है ना? हाँ। आप भी कर लो। दिखाओ इधर दिखाओ। इधर पूजा करवाई मेरे गुंडे ने। अब हम चाय पे चलते चलो चलो गाइस चलते चलो स्टार्ट। इसमें ठंडी हवा भी आती है गर्म भी हवा आती है। गाइस हम यहाँ से गर्म हवा ले सकते हैं यहाँ से ठंडा और यहाँ बहुत ठंडा। हाँ यहाँ से हम पटनी वाला से अभी तो चल रहे हैं। अब बहुत हवा आ रही है। बहुत सारे पेड़ होगा। गाइस अगर चाय करेंगे यहाँ से हम अब ठंडा आएगा। अब सिर्फ चोट चाहते बदलना चलो मेरे मसाज वाला गाइस ये मसाज करने का है। और जब भी हम अगर सिर्फ वो पार हुई ना फिर इसे मसाज करा के दिखाओ मुझे। गाइस दूसरा कंघे का है। एक तो कम करता है ये हम भी काम दिखाते हैं। है ना? चलो अब है गाइस इसकी वाली। अब है इसकी बारी। मैं ट्राई करूँगा तो आपने ट्राई किया मैं कहूँगी बस।